নিয়োগ দুর্নীতিতে গ্রেফতার তৃণমূল নেতা কুন্তল ঘোষের জোড়া ডায়েরিতে নজর ইডি। ডায়েরিতে সাংকেতিক ভাষায় লেখা টাকার অঙ্ক কত মর্মধারে ব্যস্ত ইডি। খবর সূত্রের কুন্তলকে জেরা করে সেই সাংকেতিক ভাষার অর্থ জানতে চাইছে ইডি। এদিকে সিবিআই হেফাজতে লালনের মৃত্যুর পর আরো সতর্ক ইডি। কুন্তলকে জেরা করার সময় আগাগোড়া ভিডিওগ্রাফি করা হচ্ছে খবর সূত্রের, যাতে পরে কোনো রকম অত্যাচারের অভিযোগ না করতে পারেন কুন্তল ঘোষ। জেরা যখন করা হচ্ছে না তখন কুন্তলকে রাখা হয়েছে সিসি ক্যামেরার নজরে। রাতে কুন্তলের উপর নজর রাখতে থাকছেন ইডির সিনিয়র আধিকারিকরা। ফের তাপস মণ্ডলের বিরুদ্ধে ষড়যন্ত্র তত্ত্ব কুন্তল ঘোষের। বিধাননগর মহকুমা হাসপাতালে স্বাস্থ্য পরীক্ষায় নিয়ে যাওয়ার পথে অভিযোগ তৃণমূল নেতার। আর আমরা এ বিষয়ে জানবো, সরাসরি চলে যাব আপনাদের শোনাবো। সিজিও কমপ্লেক্স থেকে বেরোনোর পর কুন্তল ঘোষ ঠিক কি বলেন এবং স্বাস্থ্য পরীক্ষার পর হাসপাতাল থেকে বেরিয়ে তিনি ঠিক কি বলেন? তাপস মণ্ডল 50,000 টাকা যে চেয়েছে তার রেকর্ডিং আমি সিবিআই কে দিয়েছি, আপনারা নিয়ে শোনান তাহলে সব পেয়ে যাবেন। তাপস মণ্ডল নিরাত্রি ঘোষ আছে, নিরাত্রি ঘোষ নীলাদ্রি ঘোষ বলে একজনের নাম তিনি করলেন আজকে। কুন্তল ঘোষ নীলাদ্রি ঘোষের নাম করলেন এবং তিনি কিন্তু আবারও আজকে বললেন যে তাপস মণ্ডল সব জানেন। এ বিষয়ে জানতে আনতে চাইবো তোমার কাছে, এবং পাশাপাশি ইডির জেরায় এখনো পর্যন্ত কি কি তথ্য সামনে এলো সে বিষয়েও জানতে চাইবো। দেখো সঙ্গীতা, তোমাকে বলে দিই, তাপস মণ্ডল, গোপাল দলপতি এবং নীলাদ্রি ঘোষ এই তিনজনের বিরুদ্ধে অভিযোগ। এবং আজকে যখন কুন্তল ঘোষকে সিজিও কমপ্লেক্স থেকে বার করা হচ্ছিল ইডি দফতর থেকে, তখন তার একাধিক অভিযোগ তাপস মণ্ডলের বিরুদ্ধে। যখন হাসপাতালে নিয়ে যাওয়া হয় গোপাল দলপতির নাম, এবং আবার যখন সিজিও কমপ্লেক্সে নিয়ে আসা হয় নীলাদ্রি ঘোষ, তাদের বিরুদ্ধে অভিযোগ, এমন অভিযোগ যে কুন্তল ঘোষ যেটা দাবি করছেন যে 50,000 টাকা তাপস মণ্ডল চেয়েছিল ব্ল্যাকমেলিং করে, সেটা কিন্তু রেকর্ডিং আমি ইডি দপ্তরে জমা দিয়েছে। তোমাকে বলবো, শান্তনুকে বলবো ছবি দেখাতে, তুমি দেখতে পাচ্ছ ইডি দপ্তর ইতিমধ্যেই শারীরিক পরীক্ষার পর সিজিও কমপ্লেক্সের ইডি দপ্তরে নিয়ে আসা হয়েছে, এবং জেরার যে প্রক্রিয়া সেটা কিন্তু ইতিমধ্যেই শুরু হয়েছে। এবং যেটা আমরা সকাল থেকেই যে খবর পাচ্ছি যে দুটো ডায়েরি এবং গোটা রহস্য কিন্তু এই ডায়েরিতে লুকিয়ে রয়েছে। সাংকেতিক ভাষায় বেশ কিছু টাকার হিসেব লেখা রয়েছে, এবং সেই সাংকেতিক ভাষা ডিকোড করার জন্য তাপস আজকে কিন্তু কুন্তল ঘোষকে জেরার প্রক্রিয়া শুরু হয়েছে। এবং যেটা ইডি তরফে বলা হচ্ছে, যদি তাকে জেরা করে এই রহস্য ভেদ তারা না করতে পারেন, তাহলে কিন্তু এক্সপার্টদেরও কিন্তু তারা সাহায্য নিতে পারেন। পাশাপাশি তোমাকে বলে দিই, লালন শেখের যে রহস্য মৃত্যু হয়েছিল সিবিআই কাস্টাডিতে, তারপরেই আরও সতর্ক ইডির অফিসাররা, 24 ঘন্টা সিসিটিভির নজরে রাখা হয়েছে কুন্তল ঘোষকে, এবং জেরার গোটা প্রক্রিয়া কিন্তু ভিডিও রেকর্ড করা হচ্ছে। এবং সব মিলিয়ে যে অভিযোগ তাপস মণ্ডল, গোপাল দলপতি এবং সঙ্গে থাকো। আন্দামান নিকোবরের 21টি দ্বীপের নাম আমাদের শহীদদের নামে নামকরণ করা হচ্ছে, সরাসরি দেখে নেব প্রধানমন্ত্রী কি বলছে। নেতাজি কা স্মারক শহীদোঁ और वीर जवानों के नाम पर ये द्वीप हमारे युवाओं के लिए, आने वाली पीढ़ियों के लिए एक चिरंतर प्रेरणा का स्थल बनेंगे। मैं अंडमान निकोबार द्वीप समूह के लोगों को और सभी देशवासियों को इसके लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं। मैं नेताजी सुभाष और परमवीर चक्र विजेता योद्धाओं को श्रद्धापूर्वक नमन करता हूं। भाइयों और बहनों, अंडमान की ये धरती वो भूमि है जिसके आसमान में पहली बार मुक्त तिरंगा फहरा था। इस धरती पर पहली आजाद भारतीय सरकार का गठन हुआ था। इस सब के साथ
अंडमान की इसी धरती पर वीर सावरकर और उनके जैसे अनगिनत वीरों ने देश के लिए तप, तितिक्षा और बलिदानों की पराकाष्ठा को छुआ था। सेलुलर जेल की कोठरियां, उस दीवार पर जड़ी हुई हर चीज आज भी अप्रतिम पीड़ा के साथ साथ उस अभूतपूर्व जज्बे के स्वर वहां पहुंचने वाले हर किसी के कान में पड़ते हैं, सुनाई पड़ते हैं। लेकिन दुर्भाग्य से स्वतंत्रता संग्राम की उन स्मृतियों की जगह अंडमान की पहचान को गुलामी की निशानियों से जोड़कर रखा गया था। हमारे आइलैंड्स के नामों तक में गुलामी की छाप थी, पहचान थी। मेरा सौभाग्य है कि 4-5 साल पहले जब मैं पोर्ट ब्लेयर गया था तो वहां मुझे 3 मुख्य आइलैंड्स को भारतीय नाम देने का अवसर मिला था। आज रॉस आइलैंड नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप बन चुका है, हैवलॉक और नील आइलैंड स्वराज और शहीद आइलैंड्स बन चुके हैं। और इसमें भी दिलचस्प ये कि स्वराज और शहीद नाम तो खुद नेताजी का दिया हुआ था, इस नाम को भी आजादी के बाद महत्व नहीं दिया गया था। जब आजाद हिंद फौज की सरकार के 75 वर्ष पूरे हुए तो हमारी सरकार ने इन नामों को फिर से स्थापित किया था। साथियों, आज 21वीं सदी का ये समय देख रहा है कि कैसे जिन नेताजी सुभाष को आजादी के बाद भुला देने का प्रयास हुआ, आज देश उन्हीं नेताजी को पल पल याद कर रहा है। अंडमान में जिस जगह नेताजी ने सबसे पहले तिरंगा फहराया था, वहां आज गगनचुंबी तिरंगा आजाद हिंद फौज के पराक्रम का गुणगान कर रहा है। पूरे देश में और देश के कोने कोने से जब लोग यहां आते हैं तो समंदर किनारे लहराते तिरंगों को देखकर उनके दिलों में देशभक्ति का रोमांच भर जाता है। अब अंडमान में उनकी याद में जो म्यूजियम और स्मारक बनने जा रहा है वो अंडमान की यात्रा को और भी स्मरणीय बनाएगा। 2019 में नेताजी से जुड़े ऐसे ही एक म्यूजियम का लोकार्पण दिल्ली के लाल किले में भी हुआ था। आज लाल किला जाने वाले लोगों के लिए वो म्यूजियम एक प्रकार से हर पीढ़ी के लिए प्रेरणा स्थली की तरह है। इसी तरह बंगाल में उनकी 125वीं जयंती पर विशेष आयोजन हुए थे। देश ने इस दिन को
पूरे धूमधाम से सेलिब्रेट किया था। उनके जन्म दिवस को पराक्रम दिवस के रूप में घोषित किया गया, यानी बंगाल से लेकर दिल्ली और अंडमान तक देश का ऐसा कोई हिस्सा नहीं है जो नेताजी को नमन न कर रहा हो, उनकी विरासत को संजो न रहा हो। साथियों, बीते 8-9 वर्षों में नेताजी सुभाष चंद्र बोस से जुड़े ऐसे कितने ही काम देश में हुए हैं जिन्हें आजादी के तुरंत बाद से हो जाना चाहिए था, लेकिन उस समय नहीं हुआ। देश के एक हिस्से पर आजाद भारत की पहली सरकार 1943 में बनी थी। इस समय को अब देश ज्यादा गौरव के साथ स्वीकार कर रहा है। जब आजाद हिंद सरकार के गठन के 75 वर्ष पूरे हुए, तब लाल किले पर देश ने झंडा फहराकर नेताजी को नमन किया था। दशकों से नेताजी के जीवन से जुड़ी फाइलों को सार्वजनिक करने की मांग हो रही थी। ये काम भी देश ने पूरी श्रद्धा के साथ आगे बढ़ाया। आज हमारी लोकतांत्रिक संस्थाओं के सामने कर्तव्य पथ पर भी नेताजी बोस की भव्य प्रतिमा हमें हमारे कर्तव्यों की याद दिला रही है। मैं समझता हूं ये काम देश हित में बहुत पहले हो जाने चाहिए थे, क्योंकि जिन देशों ने अपने नायक नायिकाओं को समय रहते जनमानस से जोड़ा, सांझे और समर्थ आदर्श गढ़े, वो विकास और राष्ट्र निर्माण की दौड़ में बहुत आगे गए। इसलिए यही काम आजादी के अमृत काल में भारत कर रहा है, जी जान से कर रहा है। साथियों, जिन 21 द्वीपों को आज नया नाम मिला है, उनके इस नामकरण में भी गंभीर संदेश छिपे हैं। ये संदेश है एक भारत श्रेष्ठ भारत की भावना। ये संदेश है देश के लिए दिए गए बलिदान की अमरता का संदेश। वयम अमृतस्य पुत्राः। और ये संदेश है भारतीय सेना के अद्वितीय शौर्य और पराक्रम का संदेश। जिन 21 परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर इन द्वीपों को जब जाना जाएगा, उन्होंने मातृभूमि के कण कण को अपना सब कुछ माना था। उन्होंने भारत मां की रक्षा के लिए अपना सर्वस्व न्योछावर कर दिया था। वे भारतीय सेना के हैं, वे वीर सिपाही देश के अलग अलग राज्यों से थे, अलग अलग भाषा बोली और जीवन शैली के थे, लेकिन मां भारती की सेवा और मातृभूमि के लिए अटूट भक्ति
उन्हें एक करती थी, जोड़ती थी, एक बनाती थी। एक लक्ष्य, एक राह, एक ही मकसद और पूर्ण समर्पण। साथियों, जैसे समंदर अलग अलग द्वीपों को जोड़ता है, वैसे ही एक भारत श्रेष्ठ भारत का भाव भारत मां की हर संतान को एक कर देती है। मेजर सोमनाथ शर्मा, पीरू सिंह, मेजर शैतान सिंह से लेकर कैप्टन मनोज पांडे, सूबेदार जोगिंदर सिंह और लांस नायक अल्बर्ट एक्का तक, वीर अब्दुल हमीद और मेजर रामास्वामी परमेश्वरन से लेकर सभी 21 परमवीर, सबके लिए एक ही संकल्प था, राष्ट्र सर्वप्रथम, इंडिया फर्स्ट। उनका ये संकल्प जब इन द्वीपों के नाम से हमेशा के लिए अमर हो गया है। करगिल युद्ध में ये दिल मांगे मोर का विजय घोष करने वाले कैप्टन विक्रम, इनके नाम पर अंडमान में एक पहाड़ी भी समर्पित की जा रही है। भाई और बहनों, अंडमान निकोबार के द्वीपों का ये नामकरण उन परमवीर चक्र विजेताओं का सम्मान तो है ही, साथ ही भारतीय सेनाओं का भी सम्मान है। पूरब से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण, दूर सुदूर, समंदर हो या पहाड़, इलाका निर्जन हो या दुर्गम, देश की सेनाएं देश के कण कण की रक्षा में तैनात रहती है। आजादी के तुरंत बाद से ही हमारी सेनाओं को युद्धों का सामना करना पड़ा। हर मौके पर, हर मोर्चे पर हमारी सेनाओं ने अपने शौर्य को सिद्ध किया है। ये देश का कर्तव्य था कि राष्ट्र रक्षा इन अभियानों में स्वयं को समर्पित करने वाले जवानों को, सेना के योगदानों को व्यापक स्तर पर पहचान दी जाए। आज देश उस कर्तव्य को, उस जिम्मेदारी को पूरे करने का हर कोशिश प्रयास कर रहा है। आज जवानों और सेनाओं के नाम से देश को पहचान दी जा रही है। साथियों, अंडमान एक ऐसी धरती है जहां पानी, प्रकृति, पर्यावरण, पुरुषार्थ, पराक्रम, परंपरा, पर्यटन, प्रबोधन और प्रेरणा सब कुछ है। देश में ऐसा कौन होगा जिसका मन अंडमान आने का नहीं करता है? अंडमान का सामर्थ्य बहुत बड़ा है, यहां पर अथाह अवसर है। हमें इन अवसरों को पहचानना है, हमें इस सामर्थ्य को जानना है। बीते 8 वर्षों में देश ने इस दिशा में लगातार प्रयास किए हैं। कोरोना के झटकों के बाद भी पर्यटन क्षेत्र में अब इन प्रयासों के परिणाम दिखाई देने लगे हैं। 2014 में देश भर से जितने पर्यटक अंडमान आते थे, 2022 में उससे करीब करीब 2 गुने लोग यहां आए हैं, यानी पर्यटकों की संख्या 2 गुनी हुई है। तो पर्यटन से जुड़े रोजगार और आय भी बढ़े हैं।
इसके साथ ही एक और बड़ा बदलाव बीते वर्षों में हुआ है। पहले लोग केवल प्राकृतिक सौंदर्य के बारे में, यहां के बीचेज के बारे में सोचकर अंडमान आते थे, लेकिन अब इस पहचान को भी विस्तार मिल रहा है। अब अंडमान से जुड़े स्वाधीनता इतिहास को लेकर भी उत्सुकता बढ़ रही है। अब लोग इतिहास को जानने और जीने के लिए भी यहां आ रहे हैं। साथ ही अंडमान निकोबार के द्वीप हमारी समृद्ध आदिवासी परंपरा की धरती भी रहे हैं। अपनी विरासत पर गर्व की भावना इस परंपरा के लिए भी आकर्षण पैदा कर रही है। हम नेताजी सुभाष चंद्र बोस से जुड़ी स्मारक और सेना के शौर्य को सम्मान देशवासियों में यहां आने के लिए नई उत्सुकता पैदा करेगा। आने वाले समय में यहां पर्यटन के और भी असीम अवसर पैदा होंगे। साथियों, हमारे देश की पहले की सरकारों में, खासकर विकृत वैचारिक राजनीति के कारण दशकों से जो हीन भावना और आत्मविश्वास की कमी रही, उसके कारण देश के सामर्थ्य को हमेशा अंडर एस्टिमेट किया गया। चाहे हमारे हिमालयी राज्य हो, विशेषकर पूर्वोत्तर के राज्य हो, या फिर अंडमान निकोबार जैसे समुद्री द्वीप क्षेत्र, इन्हें लेकर ये सोच रहती थी कि ये तो दूर दराज के दुर्गम और अप्रासंगिक इलाके हैं। इस सोच के कारण ऐसे क्षेत्रों की दशकों तक उपेक्षा हुई, उनके विकास को नजरअंदाज किया गया। अंडमान निकोबार द्वीप समूह इसका भी साक्षी रहा है। दुनिया में ऐसे कई देश हैं, ऐसे कई विकसित द्वीप हैं, जिनका आकार हमारे अंडमान निकोबार से भी कम है। लेकिन चाहे सिंगापुर हो, मालदीव हो, सेशेल्स हो, ये देश अपने संसाधनों के सही इस्तेमाल से टूरिज्म का एक बहुत बड़ा आकर्षण का केंद्र बन गए। पूरी दुनिया से लोग इन देशों में पर्यटन और बिजनेस से जुड़ी संभावनाओं के लिए आते हैं। ऐसी ही सामर्थ्य भारत के द्वीपों के पास भी है। हम भी दुनिया को बहुत कुछ दे सकते हैं, लेकिन कभी पहले उस पर ध्यान नहीं दिया गया। हालात तो ये थे कि हमारे यहां कितने द्वीप हैं, कितने टापू हैं, इसका हिसाब किताब तक नहीं रखा गया था। आज देश इस ओर आगे बढ़ रहा है। अब देश में प्राकृतिक संतुलन और आधुनिक संसाधनों को एक साथ आगे बढ़ाया जा रहा है। हमने सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर के जरिए अंडमान को तेज इंटरनेट से जोड़ने का काम शुरू किया। अब अंडमान में भी बाकी देश की तरह ही तेज इंटरनेट पहुंचने लगा है। डिजिटल पेमेंट और दूसरी डिजिटल सेवाओं का भी यहां तेजी से विस्तार हो रहा है। इसका भी बड़ा लाभ अंडमान आने जाने वाले टूरिस्टों को हो रहा है। साथियों, अतीत में अंडमान निकोबार ने आजादी की लड़ाई को नई दिशा दी थी, उसी तरह भविष्य में ये क्षेत्र देश के विकास को भी नई गति देगा। मुझे विश्वास है हम एक ऐसे भारत का निर्माण करेंगे।
जो सक्षम होगा, समर्थ होगा और आधुनिक विकास की बुलंदियों को छुएगा। इसी कामना के साथ एक बार फिर नेताजी सुभाष और हमारे सभी वीर जवानों के चरणों में नमन करता हूं। आप सबको पराक्रम दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद।